चलो इस चॉकलेट को निकाल के इसके अंदर फोन को डाल देता हूँ। अब चलता हूँ कालू के पास। अरे कालू, अरे हाँ मालिक। ये देखो तुम्हारे लिए चॉकलेट, ये लो खा लो। अरे वाह, थैंक यू मालिक। चलो जल्दी से इस चॉकलेट को निकाल के खा लेता हूँ। अरे बाप रे, ये क्या, इसके अंदर तो फोन है, मुझे नहीं चाहिए। चलो इसे फेंक देता हूँ। अरे बाप रे, ये क्या कालू, फोन को नहीं फेंकते। अरे मालिक मुझे नहीं चाहिए आपका फोन। हाँ आइडिया, चलो जल्दी से कालू को ये डब्बा वाला फोन दे देता हूँ। ये लो कालू। हाँ अरे वाह मालिक, नया फोन। चलो जल्दी से इसे खोलता हूँ। अरे वाह, इसके अंदर तो चॉकलेट है। थैंक यू मालिक। चलो अब इसे जल्दी से खा लेता हूँ। टेस्टी है। अरे बाप रे, ये क्या दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब कर दो।